नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे साउंड ऑफ वॉवल ए। हमारे अल्फ़ाबेट्स होते हैं 26 एंड उन 26 अल्फ़ाबेट्स में 5 वॉवल्स होते हैं ए, ई, आई, ओ, यू। आज हम उसमें से वॉवल ए के साउंड्स के वर्ड्स पढ़ेंगे। ये हैं 3 लेटर वर्ड्स। इनको हम पढ़ते हैं RAT, र एट रैट, HAT, ह एट हैट, VAN, व एन वैन, BAG, ब एग बैग, BAD बैड, LAD लैड, SAD सैड, PAD पैड, HAD had, DAD dad, RAG rag, TAG tag, BAG bag, WAG wag, GAG gag, LAG lag, RAM ram, DAM dam, YAM yam, JAM jam, HAM ham, CAM cam, CAN can, PAN pan, TAN tan, FAN fan, VAN van, RAN ran, TAP tap, MAP map, CAP cap, NAP nap, GAP gap, LAP lap, MAT mat, BAT bat, CAT cat, cat means बच्चों बिल्ली, RAT rat, rat means चूहा, HAT hat, PAT pat, CAR car, BAR bar, JAR jar, WAR war, TAR tar, FAR फार। वेरी गुड बच्चों, आप सभी ने कितने अच्छे से ये वर्ड्स पढ़े। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। होमवर्क में आप इनको रिवाइज करिएगा एंड अपनी नोटबुक में नोट डाउन करके बार बार पढ़िएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।